तो ये एसी में लगाने के लिए वी गार्ड कंपनी का स्टेबलाइज़र है। एसी के लिए कुछ इस तरह का है। 2400 रेट है, लेकिन मुझको फ्लिपकार्ट की सेल में 1400 को मिला। दिखा दूँ मैं आपको। वो बोल देना ऐसे अपने यहाँ पे 170 वोल्टेज से 270 तक के वोल्टेज 170 वोल्टेज से 270 वोल्टेज को सपोर्ट कर सकता है। यहाँ पे नीचे आप एसी का 3 वायर जो रहता है ब्लैक ग्रीन और रेड वाला, इसको आप लगा देंगे और इसको आप एमसीबी से कनेक्ट कर देंगे इस वाले वायर को। ठीक है। और ये बॉक्स है, डब्बा है कुछ इसके अंदर ऐसे लिखते हैं। हाँ ऐसा रहेगा आपका, पीछे से ऐसा दिख रहा है। ये कुछ लिखा है, वारंटी गारंटी क्या क्या है इसमें, वोल्टेज का। तो अब जब लेना हो और ये आपको वी गार्ड कंपनी का अच्छा वायर जो है 100% कॉपर है। इसका वायर 100% कॉपर है। साथ ही बॉक्स के अंदर हमको 3 साल की वारंटी 3 मिलती साल की वारंटी कार्ड मिलता है। और नट बोल्ट वाला ये है। और ये स्क्रू मिलता है ड्रिल करने के लिए, कहीं भी सेट कर लो। और ये जो दवाई टाइप का कचरा में है, और ये डब्बा रहता है जहाँ पे हाँ अरे हो गए समझ रहे। ये डब्बा है जून 2019 का 2600, लेकिन फ्लिपकार्ट की सेल में 1400 को मिला मुझे। ठीक है, वी गार्ड का स्टेबलाइजर है, आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। वीडियो के लिए धन्यवाद।